हमें बताया गया है कि कपालभाति करने से जो पेट के रोग हैं, पाचन की जितनी समस्याएं हैं, उनका निदान हो जाता है। लेकिन वो एक सह उत्पाद है, एक बाय प्रोडक्ट। असली चीज कुछ और है। यदि आप कपालभाति करते हैं नियमित रूप से, तो एक चीज होगी, आपकी सांस गहरी होने लगेगी। देखिए, जब आप कपालभाति करते हैं, एक बार मैं करके बताता हूं आपको कि जब आप ये करते हैं कपालभाति, तो होता क्या है, जो आपकी ऊर्जा फंसी हुई है अंदर, जो ऊर्जा के चैनल्स होते हैं, नाड़ियां होती हैं, जो नलिकाएं, उनमें ब्लॉकेज है। जब आप झटके से सांस लेते हैं, सांस छोड़ते हैं, तो वो जो ब्लॉकेज है उसमें ठोकर लगती है, धमक लगती है, और वो ब्लॉकेज अलग हो जाता है। और जैसे ही ब्लॉकेज अलग होते हैं, तो जो ऊर्जा होती है वो सहज प्रवाह होने लगता है, उसका सुगम गति से बहने लगती है। तो यदि हम अपनी सांस को गहरा कर पाए, कपालभाति करने से सांस गहराती है। तो आप हर सुबह 5-7 मिनट कपालभाति यदि करें, तो आप देखेंगे कि कपालभाति करने के थोड़ा देर बाद आपकी सांस बड़ी धीमी और गहरी होने लगी। स्लो एंड डीप, स्लो एंड डीप। यदि आप कपालभाति मेडिटेटिवली करें, तो आपको समझ आएगा, आप अपनी सांस की गति में, सांस के स्वभाव में, सांस की प्रकृति में जो परिवर्तन आया है, उसको देख पाएंगे, समझ पाएंगे, महसूस कर पाएंगे कि कपालभाति करने से सांस गहराने लगी है। और सांस इस गति से, जैसे मेरा हाथ नीचे जा रहा है, इतनी धीमे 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 जाने लगती है। और जितनी सांस गहरी होती जाए, इसको महसूस करें, इसका आनंद लें। ये बात बड़ी विचित्र सी लगती है हमें समझने में कि सांस जैसी एक साधारण सी चीज जो हम रोज लेते हैं, उसका आनंद कैसे लिया जा सकता है। दरअसल हमारी सांस हमेशा इतनी उथली रही है कि हम उसका कभी आनंद नहीं ले पाते। एक बार जब सांस गहरी होना शुरू होती है, तो एक मीठा सा विश्राम अंदर आने लगता है। इस विश्राम में जो सारी नकारात्मकता है, अपने आप विलीन हो जाती है। और जैसे ही नकारात्मकता गई, ऊर्जा कहीं नहीं जाएगी, ऊर्जा तो वही होनी है। सारी की सारी ऊर्जा विश्राम में बहने लगती है। और जैसे ही विश्राम आता है, क्रोध अपने आप चला जाता है।